को बड़ी समस्या है जिन खेत भरे खर्राटों से, उनमें पग की पीड़ा है जो छलनी है नित कांटों से। इसमें ढलते यौवन के बीते बचपन से क्लेश भरे, इसमें टूटे सपनों के बिखरे बिखरे अवशेष भरे। इसमें मन के कुछ मवाद, कुछ एक अधूरे किस्से हैं। इसमें बेतरतीब अनसुने फरियादों के हिस्से हैं। भरी भीड़ में एक अकेलेपन का भी एहसास है ये, दैनिक मूल्यों के निर्वहन में रोज उखड़ती सांस है ये। इसमें दो कंधों पे 100 लाशों की जिम्मेदारी है। इसमें माह का राशन भी है, नित नित चढ़ी उधारी है। इसमें बच्चे की टॉफी है और तेरा श्रृंगार सुनो। इसमें घर की जिम्मेदारी का है बढ़ता भार सुनो। दिन भर धूल फाक कर किए जतन की एक कहानी है। ये बरकती उड़ान के नित्य पतन की एक कहानी है। इसमें भवसागर है, भंवर है और बड़ी मझधार भी है। इसमें डगमग नैया भी है, टूटी एक पतवार भी है। ये शिकायतों के सागर में ज्वार है तय के भावों का। मौन सा ये क्रंदन है सागर तल में डूबी नावों का। इसमें ले तो नहीं मगर ये राग है मन की पीड़ा का। ये अनुचित संदर्भ है मन का, मन से मन की क्रीड़ा का। मन की छद्म ध्वनि है मन ही पीड़ा, कान नहीं सुनता। ये ऐसा संगीत कि जिसको खुद का कान नहीं सुनता। ये पोषित है तन और मन के बीच बेतुके बंधन से। इसको है अमृतत्व प्रणव है श्वासों के स्पंदन से। ये अभिभावकता का विकृत विद्रूपित संबोधन है। श्रम का है पर सर्ग पुनः श्रम से पहले परिशोधन है।